Good afternoon. Today we are going to start with the new topic, index number. Give the heading index number. An index number is a ratio of two or more time periods of involved, one of which is the base time period. The value at the base time period serves as the standard point of comparison. So basically, index number is a ratio. Index number is a ratio where two or more time periods are involved, of which one is taken as a base period and a standard point for comparison. An index number is a ratio of two or more time periods, one of which is known as base time period, and the value of the base time period serves as a standard point of comparison. For example, Nifty, Bombay Stock Exchange, Wholesale Price Index, CPI, etc. So basically, an index time series is a list of index numbers for two or more periods of time, which index number employs the same base year. An index time series is a list of index numbers for two or more periods of time where each index number employs the same base year. Where each index number employs the same base year. तो अभी तक हम लोग क्या समझे, index number का मतलब एक ratio है, ठीक है, जहाँ पर दो से ज़्यादा time period involved होता है, जिसमें एक base year है और base year का जो value है, that is a standard point of comparison. Objectives forecasting oblique drawing inferences about the figures two broad types, simple and composite. Two broad types, simple and composite. Simple मतलब one variable और एक से ज़्यादा होगा, two or more होगा तो composite. Simple मतलब one variable और composite मतलब two or more variables. Most index number are composite in nature. Most index number are composite in nature. तो अगर ओवरऑल हम लोग देखेंगे, इट इज़ अ स्पेशल टाइप ऑफ एवरेज, इट इज़ अ स्पेशलाइज्ड एवरेज, इट्स अ काइंड ऑफ स्पेशल टाइप ऑफ एवरेज. अब इंडेक्स नंबर का कंस्ट्रक्शन मतलब क्या, इंडेक्स नंबर का फॉर्मूला बनाने में क्या क्या दिक्कत आता है. सबसे पहले सिलेक्शन ऑफ डेटा. कंस्ट्रक्शन ऑफ इंडेक्स नंबर में क्या क्या प्रॉब्लम, सबसे पहले क्या है, सिलेक्शन ऑफ डेटा. तो सिलेक्शन ऑफ डेटा में सबसे पहले लोगों को क्या समझना पड़ेगा, द पर्पस फॉर विच द इंडेक्स इज यूज्ड. पर्पस फॉर विच द इंडेक्स इज यूज्ड. As index numbers are often constructed from sample, as index numbers are often constructed from the sample, it should be a representative of the population, which can be ensured with the help of stratified random sampling, which can be ensured with the help of stratified random sampling.
उसी में लिखना है टू इंश्योर कंपैरेबिलिटी, टू इंश्योर कंपैरेबिलिटी कंसिस्टेंसी इन द मेथड ऑफ सेलेक्शन ऑफ द यूनिट्स, टू इंश्योर कंपैरेबिलिटी कंसिस्टेंसी इन द मेथड ऑफ सेलेक्शन ऑफ द यूनिट्स फॉर कॉम्पिलेशन ऑफ इंडेक्स नंबर, टू इंश्योर कंपैरेबिलिटी कंसिस्टेंसी इन द मेथड ऑफ सेलेक्शन ऑफ यूनिट्स फॉर कॉम्पिलेशन ऑफ इंडेक्स नंबर। तो सबसे पहले हम लोग क्या प्रॉब्लम सीख रहे हैं, हाउ टू सेलेक्ट डेटा। तो कंसिस्टेंसी नहीं रहेगा तो कंपेरेबिलिटी नहीं रहेगा, बिकॉज हम लोग क्या करने वाले, एक पीरियड को दूसरे पीरियड से कंपेयर करेंगे, फिर दूसरे को तीसरे से, तो क्या कंसिस्टेंसी होना चाहिए। ठीक है, सबसे बड़ा डिफिकल्टी कहाँ आता है कि कौन सा कॉमोडिटी ले, कौन सा कॉमोडिटी ले, वो इम्पॉर्टेंट एक प्रॉब्लम है, बिकॉज एज द टाइम चेंजेस सोसाइटी का नीड्स भी चेंज होता है। ठीक है, तो अगर बहुत ज़्यादा बड़ा पीरियड है तो हम लोग क्या लेंगे, पूरा बास्केट ऑफ प्रोडक्शन लेंगे, हम लोग क्या लेंगे, पूरा बास्केट ऑफ प्रोडक्शन लेंगे एंड द यूजेस मेड बाय द पीपल। तो लिखना हम लोग ऐसे, डिफिकल्टीज दैट अराइज इन सेलेक्शन ऑफ कॉमोडिटी, डिफिकल्टीज दैट अराइज इन द सेलेक्शन ऑफ कॉमोडिटीज, डिफिकल्टीज दैट अराइज इन द सेलेक्शन ऑफ कॉमोडिटीज इज बिकॉज with the advancement of society is because with the advancement of society is because with the advancement of society importance of commodities keep on changing, importance of commodity keep on changing, importance of commodity keep on changing। नेक्स्ट प्रॉब्लम है बेस पीरियड, बेस पीरियड किसको माने हैं, क्योंकि इसको कोई भी साल नहीं ले सकते, क्योंकि ये मेरा स्टैंडर्ड पॉइंट ऑफ कंपैरिजन है, तो ये एक नॉर्मल पीरियड होना चाहिए, पीरियड शुड बी नॉर्मल, दैट इज वन ऑफ द रिलेटिव स्टेबिलिटी नॉट अफेक्टेड बाय एक्सटर्नल इवेंट्स लाइक वॉर फेमाइन एक्सेट्रा, द पीरियड शुड बी नॉर्मल, that is one of the recent, that is one of the relative stability not affected by extraordinary events like war, famine, etc. teen variant hota hai iska, fixed chain average, fixed chain average, fixed chain average, fixed chain average, fixed selection of weights is the third problem। ठीक है, लिखो, ड्यू कंसिडरेशन शुड बी गिवन टू द रिलेटिव इंपॉर्टेंस ऑफ ईच वेरिएबल विच रिलेट्स टू द पर्पस फॉर विच द इंडेक्स इज टू बी यूज्ड, जो जितना इंपॉर्टेंट है उसको उतना वेट मिलना चाहिए। ड्यू कंसिडरेशन शुड बी गिवन टू द रिलेटिव इंपॉर्टेंस ऑफ ईच वेरिएबल विच रिलेट्स टू द पर्पस, which relates to the purpose for which the index is to be used, which relates to the purpose, which relates to the purpose for which the index is to be used। अब आप कौन सा एवरेज यूज करेंगे, अरिथमेटिक मीन या ज्योमेट्रिक मीन, इजी कौन सा, अरिथमेटिक मीन, लेकिन प्रैक्टिकली अच्छा कौन सा, ज्योमेट्रिक मीन। तो ज्योमेट्रिक मीन बेटर होता है, बट फॉर सिंप्लिसिटी अरिथमेटिक मीन इज यूज्ड, ज्योमेट्रिक मीन इज अ बेटर मेथड फॉर एवरेजिंग रिलेटिव्स, बट फॉर मोस्ट ऑफ द इंडिसेस अरिथमेटिक मीन इज यूज्ड बिकॉज ऑफ इट्स सिंप्लिसिटी।
ठीक है। अब चॉइस ऑफ वेरिएबल्स, प्राइस इंडेक्स नंबर निकालना है या क्वांटिटी इंडेक्स नंबर निकालना है या और कोई वैल्यू इंडेक्स नंबर निकालना है, ठीक है, हम लोग को यूनिट डिसाइड करना होगा। तो सबसे पहले तो ये डिसाइड करना होगा कि होलसेल है या रिटेल है, ठीक है। अब ये भी कैसे डिसाइड होगा, पर्पस के हिसाब से। तो चॉइस ऑफ वेरिएबल कैसे निकलता है, चॉइस ऑफ वेरिएबल कैसे निकलता है, एवरेज प्राइस ऑफ सर्टेन टाइम पीरियड, एवरेज प्राइस ऑफ सर्टेन टाइम पीरियड, चॉइस ऑफ वेरिएबल जनरली कैसे निकलता है, एवरेज प्राइस ऑफ सर्टेन टाइम पीरियड, एवरेज प्राइस, एवरेज प्राइस, एवरेज प्राइस, एवरेज प्राइस ऑफ सर्टेन टाइम पीरियड, एवरेज प्राइस ऑफ सर्टेन टाइम पीरियड, प्राइस एट द एंड ऑफ द पीरियड कैन ऑल्सो बी टेकन, प्राइस एट द एंड ऑफ द पीरियड कैन ऑल्सो बी टेकन, प्राइस एट द एंड ऑफ द पीरियड कैन ऑल्सो बी टेकन। अब सेलेक्शन ऑफ फॉर्मूला भी एक इशू है, क्योंकि एक ही डेटा में जब आप अलग अलग फॉर्मूला लगा रहे हैं तो अलग अलग आंसर निकल रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ भी पर्पस पे बहुत सर्व करेगा। तो सबसे पहला प्रॉब्लम क्या था, सेलेक्शन ऑफ डेटा, फिर बेस पीरियड, सेलेक्शन ऑफ वेट, यूज ऑफ एवरेजेस, चॉइस ऑफ वेरिएबल एंड सेलेक्शन ऑफ फॉर्मूला, एंड सेलेक्शन ऑफ फॉर्मूला, एंड सेलेक्शन ऑफ फॉर्मूला। ठीक है, चलिए पहले प्राइस रिलेटिव का मतलब लिखिए, करंट ईयर प्राइस बाय बेस ईयर प्राइस, प्राइस रिलेटिव का मतलब लिखिए करंट ईयर प्राइस बाय बेस ईयर प्राइस इनटू 100, इनटू 100 क्यों कर रहे हैं, सर्कल करके लिखना है, सिंस इंडेक्स नंबर इज एक्सप्रेस्ड इन द फॉर्म ऑफ परसेंटेज, इंडेक्स नंबर इज एक्सप्रेस्ड इन द फॉर्म ऑफ परसेंटेज, इंडेक्स नंबर इज एक्सप्रेस्ड इन द फॉर्म ऑफ परसेंटेज, पीएन क्या हुआ, प्राइस ऑफ करंट ईयर, और पी जीरो क्या हुआ, प्राइस ऑफ बेस ईयर, पीएन क्या हुआ, प्राइस ऑफ करंट ईयर, और पी जीरो क्या हुआ, प्राइस ऑफ बेस ईयर। इन 200 क्यों कर रहे हैं, बिकॉज इंडेक्स नंबर इज एक्सप्रेस्ड इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज। तो जो चीज प्राइस रिलेटिव का है वो चीज क्वांटिटी रिलेटिव का भी हो सकता है, क्यू एन बाई क्यू जीरो इंटू 100, और जैसे क्वांटिटी रिलेटिव होता है वैसे ही मेरा वैल्यू रिलेटिव भी होता है, दैट इज वैल्यू ऑफ करेंट ईयर बाई वैल्यू ऑफ बेस ईयर इंटू 100, और वैल्यू का मतलब क्या होता है, प्राइस इंटू क्वांटिटी, और वैल्यू का मतलब क्या होता है, प्राइस इंटू क्वांटिटी, वैल्यू का मतलब क्या होता है, प्राइस इंटू क्वांटिटी। तो प्राइस रिलेटिव का फॉर्मूला क्या हो गया, पी एन बाई पी जीरो इंटू 100, क्वांटिटी रिलेटिव क्या हो गया, क्यू एन बाई क्यू जीरो इंटू 100, और वैल्यू रिलेटिव क्या हो गया, पी एन इंटू क्यू एन बाई पी जीरो इंटू क्यू जीरो इंटू 100, ठीक है। अब लिंक रिलेटिव का मतलब देखो क्या है, लिंक रिलेटिव का मतलब क्या होता है, इस साल बाई पिछला साल इंटू 100। तो फर्स्ट ईयर का लिंक रिलेटिव कभी नहीं निकलेगा, क्यों, क्यों हम लोग फर्स्ट ईयर का लिंक रिलेटिव क्यों नहीं निकाल सकते, क्योंकि पिछले साल का डेटा नहीं पता है, तो वो नहीं निकलेगा, सेकेंड ईयर से निकलता है, ठीक है। मतलब जीरोथ ईयर का लिंक रिलेटिव नहीं निकलेगा, उसका जो दाम है वही हो गया, ठीक है। फॉर्मूला क्या हो गया, पी वन बाई पी जीरो पी टू बाई पी वन, मतलब क्या, करेंट ईयर प्राइस बाई प्रीवियस ईयर प्राइस, करेंट ईयर प्राइस बाई प्रीवियस ईयर प्राइस, दिस इज लिंक रिलेटिव, दिस इज लिंक रिलेटिव, दिस इज लिंक रिलेटिव। और जब बेस सेम होता है उसको हम लोग बोलते हैं,
चेन रिलेटिव्स, जब बेस सेम होता है इसको हम लोग बोलते हैं चेन रिलेटिव्स। कुछ भी पूछ सकता है एग्जाम में। लिंक रिलेटिव का मतलब क्या हो गया, जब हम लोग सक्सेसिव प्राइस दे रहे हैं या सक्सेसिव क्वांटिटीज को ले रहे हैं तो वो तुम्हारा लिंक रिलेटिव हो गया। और चेन रिलेटिव्स क्या होता है, जब बेस तुम्हारा फिक्स रहता है। ये सब का मतलब क्लियर हो गया। अब दो मेथड होता है, सिंपल और वेटेड। सिंपल मतलब विदाउट वेट्स, वेट मतलब विथ वेट। सिंपल में दो मेथड होता है, एग्रीगेटिव रिलेटिव, एग्रीगेटिव रिलेटिव। अब ये जो तुम्हारा रिलेटिव मेथड है ना, ये भी दो तरीके से हो सकता है, ए एम जी एम, ए एम जी एम। तो कुल मिला के तुमको छह फॉर्मूला सीखना है। कैसे सर छह फॉर्मूला? एक दो तीन चार पांच छः। कुल मिला के हम लोग को छः फॉर्मूला सीखना है। कुल मिला के हम लोग को छः फॉर्मूला सीखना है। कुल मिला के हम लोग को छः फॉर्मूला सीखना है। सब रेफरेंस नहीं देंगे तो बाद में दिक्कत होगा। सिंपल एग्रीगेटिव मेथड, सिंपल रिलेटिव मेथड, सिंपल रिलेटिव जीएम मेथड, वेटेड एग्रीगेटिव मेथड, वेटेड रिलेटिव ब्रैकेट में ए एम, वेटेड रिलेटिव ब्रैकेट में जी एम। टोटल छः सीखना है हम लोग को। तीन और छः का प्रैक्टिकल नहीं आएगा, सिर्फ थ्योरी के लिए याद करना है हमको। तीन और छः नंबर फॉर्मूला से प्रैक्टिकल नहीं आएगा, सिर्फ थ्योरी पूछ सकता है, इसीलिए हम लोग याद करेंगे तीन और छः नंबर। ठीक है, बाकी जो चार है उसे प्रैक्टिकल आएगा आएगा। तीन और छह नंबर से प्रैक्टिकल नहीं पूछा, सिर्फ थ्योरी के लिए फॉर्मूला याद होना चाहिए। ठीक है, अब सबसे पहले नंबर वन, सिंपल एग्रीगेटिव प्राइस इंडेक्स। क्या फॉर्मूला है? समेशन पी एन बाई समेशन पी जीरो इंटू 100। अब आप लोग इतने मेच्योर्ड हो चुके हैं कि समेशन का मतलब आप लोगों को पता है। समेशन का मतलब क्या होता है? टोटल। समेशन का मतलब क्या होता है? टोटल। तो टोटल प्राइस ऑफ करेंट ईयर बाई टोटल प्राइस ऑफ बेस ईयर इंटू 100। टोटल प्राइस ऑफ करेंट ईयर बाई टोटल प्राइस ऑफ बेस ईयर इंटू 100। दिस इज योर सिंपल एग्रीगेटिव प्राइस इंडेक्स। दिस इज योर सिंपल एग्रीगेटिव प्राइस इंडेक्स। ठीक है ना, क्लियर है? सिंपल एग्रीगेटिव प्राइस इंडेक्स, समेशन पी एन बाई समेशन पी जीरो इंटू 100। सपोज करो पी एन और पी जीरो का कॉलम दिया हुआ है, तो इसका टोटल किया, इसका टोटल मतलब क्या होता है? समेशन आ गया, डिवाइड करके आंसर निकाल लेगा। क्वेश्चन देखो, ये लोग क्या किया है, पी जीरो को बेस माना है, इसको पी वन मान लिया, इसको पी टू मान लिया है। तो हम मैक्सिमम सिंपल एग्रीगेटिव मेथड में हम दो ही पीरियड ले सकते हैं। ठीक है, तो ये लोग पहले निकाला है पी जीरो वन। पी जीरो वन का मतलब होता है वन ऑन जीरो। पी जीरो का मतलब होता है करंट ईयर ऑन बेस ईयर। इसको तुम पी जीरो एन भी बोल सकता है। ठीक है, तो सबसे पहले निकालो पी जीरो एन। पी जीरो एन मतलब क्या? सिंपल एग्रीगेटिव इंडेक्स फॉर 1999 ओवर 1998। तो इसका टोटल डिवाइडेड बाय इसका टोटल इनटू 100। और एक क्या निकलेगा, पी जीरो टू, दैट इज समेशन पी टू बाई समेशन पी जीरो इंटू 100।
तो P12 भी निकाल सकता था, बट हम लोग यहाँ पे बेस ईयर किसको मान रहे हैं, 1998 को मान रहे हैं। तो देखो है तो इजी ना, है तो इजी, बहुत सिंपल है, टोटल किया, डिवाइड किया, आंसर निकाला। लेकिन जो इजी होता है वो उतना अच्छा नहीं होता है। तो क्या बोल रहा है, द अबव मेथड इज इजी टू अंडरस्टैंड बट इट हैज़ अ सीरियस डिफेक्ट। इसका डिफेक्ट मतलब क्या, वॉट आर द प्रॉब्लम्स, वॉट आर द प्रॉब्लम्स ऑफ सिंपल एग्रीगेटिव मेथड। इट शोज दैट द फर्स्ट कम्युनिटी एग्जर्ट्स ग्रेटर इन्फ्लुएंस देन द अदर टू। पहला वाला का ग्रेटर इंपॉर्टेंस क्यों है, क्योंकि उसका प्राइस ज्यादा है, ठीक है, बिकॉज द प्राइस ऑफ द फर्स्ट कम्युनिटी इज हायर देन दैट ऑफ द अदर टू। फर्दर इफ यूनिट्स आर चेंज्ड देन द इंडेक्स नंबर विल ऑल्सो चेंज। ऑब्वियस बात है, अगर आप इस तीनों का यूनिट्स चेंज करेंगे इंडेक्स नंबर भी चेंज होगा, क्योंकि एक का बाकी दोनों पे बहुत ज्यादा डोमिनेंस है, इट इज वेरी मच हायर देन द अदर टू। स्टूडेंट्स शुड इंडिपेंडेंटली कैलकुलेट द इंडेक्स नंबर टेकिंग द प्राइस ऑफ एक्स पर डजन फॉर 3 years रेस्पेक्टिवली। दिस इज द मेजर फ्लॉ इन यूजिंग एब्सोल्यूट क्वांटिटीज एंड नॉट द रिलेटिव्स। अब ये लोग का बोलने का मतलब क्या है, आपको इंडिविजुअली निकालना चाहिए, डजन इंडिविजुअली निकालो। तो इसमें इंडेक्स नंबर कितना आएगा, 120, इसमें कितना आएगा, 110। सिंपल एग्रीगेटिव का मेजर फ्लॉ क्या है, क्योंकि हमको समझ में नहीं आ रहा है ना, इस इंडिविजुअल आइटम्स का इंपॉर्टेंस हमको समझ में नहीं आ पाता है। ये अगर आप रिलेटिव यूज करोगे तो आपको इंडिविजुअल आइटम का सिग्निफिकेंस समझ में आएगा। तो ये लाइन तुम लिखो, if absolute quantities are used, a particular commodity with higher value, a particular commodity with higher value will greatly influence the other two commodities। ठीक है, तो सिंपल एग्रीटिव इंडेक्स का सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है कि वो इंडिविजुअल आइटम को सिग्निफिकेंस नहीं दे रहा है, उससे प्रॉब्लम है हम लोग को। ठीक है, नेक्स्ट सिंपल एवरेज ऑफ रिलेटिव्स। One way to rectify the drawbacks of a simple aggregative index is to construct a simple average of relatives. Under it, we invert the actual price for each variable into percentage of the base period. This percentage are called relatives because they are relative to the value for the base period. The index number is called the average of all such relative. One big advantage of price relative is that they are pure numbers. सबसे बड़ा importance पता है क्या, relative method use करने का, कि they are pure numbers. ठीक है, तो हेडिंग दो सिंपल एवरेज ऑफ रिलेटिव्स, हेडिंग दो सिंपल एवरेज ऑफ रिलेटिव्स, हेडिंग दो सिंपल एवरेज ऑफ रिलेटिव्स, और सबसे पहले क्या लिखना है हम लोग को, वन बिग एडवांटेज ऑफ प्राइस रिलेटिव्स इज दैट दे आर प्योर नंबर्स। Due to which, this method meets the criteria of unit test. देख बाबू हो क्या रहा है, चीज को समझ। यहां पर सबका यूनिट क्या अलग अलग है,
कोई केजी में है, कोई पीस में है, कोई ग्राम में है, और हम टोटल ले रहे हैं तो यूनिट को तो इग्नोर करना पड़ेगा हमको। बट यहां पर क्या हो रहा है, इंडिविजुअली सबका क्या निकल रहा है, रिलेटिव निकल रहा है। तो हर आइटम का जो रिलेटिव निकल रहा है उसमें तो कोई यूनिट है ही नहीं। तो ये यूनिट वाला चीज को, ड्रॉबैक को, ये जो यूनिट वाला जो ड्रॉबैक है उसको क्या करता है, एलिमिनेट कर देता है, ठीक है। और इससे क्या हो सकता है, क्वांटिटी इंडेक्स भी कंस्ट्रक्ट हो सकता है दैट आर एक्सप्रेस्ड इन डाइवर्जेंट यूनिट्स, ठीक है। क्या बोल रहा है, प्राइस दिया हुआ है, देख लो प्राइस दिया हुआ है ना। अब तीनों का बेस को क्या लिया है, 100। तो ये जो दिया हुआ है यही मेरा क्या माना जाएगा, प्राइस रिलेटिव। क्योंकि प्राइस रिलेटिव का फॉर्मूला क्या है, P1/P0 × 100। तो 100 100 कैंसिल हो गया, 100 100 क्या हो गया, कैंसिल हो गया। अच्छा अब एवरेज कैसे निकलता है, तीनों को जोड़ के डिवाइडेड बाई 3। यहां क्या होगा, तीनों को जोड़ के डिवाइडेड बाई 3। तो करो तो 365 डिवाइडेड बाई 3 कितना होता है, 365 डिवाइडेड बाई 3 कितना होता है, 212। क्या बोल रहा तुम, 121.67, ठीक है। अगर यहां 100 नहीं होता तो पहले हम लोग को क्या करना पड़ता, प्राइस रिलेटिव कैलकुलेट करना पड़ता, फिर आंसर निकालते हम लोग, क्लियर ये चीज। सिंस यहां पर बेस प्राइस क्या है, 100 है, तो जो ये जो 1999 का जो प्राइस दिया हुआ है ये क्या माना जाएगा, प्राइस रिलेटिव। तो प्राइस रिलेटिव का मतलब क्या हो गया, प्राइस इन द करेंट ईयर, प्राइस इन द करेंट ईयर विथ रेस्पेक्ट टू बेस ईयर इफ प्राइस वॉज 100। अगर बेस ईयर में उस चीज का दाम 100 था तो करेंट ईयर में उसका दाम कितना है, ठीक है। इन स्पाइट ऑफ सम इंप्रूवमेंट द अबव मेथड हैज अ फ्लॉ दैट इट गिव्स इक्वल इंपॉर्टेंस टू ईच ऑफ द रिलेटिव्स। तो लिखो, सिंपल एवरेज मेथड रिलेटिव्स का प्रॉब्लम क्या है, इट गिव्स इक्वल इंपॉर्टेंस टू ईच ऑफ द रिलेटिव्स। सामने वाला का फ्लॉ क्या था, सिंपल एग्रीगेटिव का फ्लॉ क्या था, अभी तो लिखवाए हैं सिंपल एग्रीगेटिव का फ्लॉ, तुम लोग सिर्फ कॉपी कर रहे हैं क्या, क्या था बोलो, किसी भी का प्राइस हायर रहेगा तो बाकी दो पे हावी होगा, तो मेरा इंडेक्स नंबर विल बी ग्रेटली इन्फ्लुएंस्ड विद द प्राइस ऑफ वन कॉमोडिटी ओनली। इसमें वो चीज एलिमिनेट हुआ तो नया क्या सिस्टम आ गया कि ये सबको इक्वल इंपॉर्टेंस दे रहा, जो कि गलत है। ऐसा हो सकता है कि कोई कॉमोडिटी क्या है कम मात्रा में यूज हो रहा है, कोई ज्यादा मात्रा में यूज हो रहा है। तो क्या लिखा फ्लॉ, इट गिव्स इक्वल इंपॉर्टेंस टू ईच ऑफ द रिलेटिव्स, ठीक है। नेक्स्ट आएगा वेटेड मेथड, वेटेड मेथड मतलब वेटेड एग्रीगेटिव इंडेक्स, वेटेड एग्रीगेटिव इंडेक्स उसका फॉर्मूला होता है समेशन P1W/P0W × 100। समेशन P1W/P0W × 100। ठीक है, अब आपको जिसको इंपॉर्टेंस देना है उसके हिसाब से। तो अगर आप बेस ईयर को क्वांटिटी को इंपॉर्टेंस दे रहे हैं उसको बोला जाता है लास्ट ईयर इंडेक्स, और अगर करंट ईयर का क्वांटिटी को इंपॉर्टेंस दे रहे हैं उसको बोला जाता है पास्ट ईयर इंडेक्स। ये वेटेड एग्रीगेटिव इंडेक्स का ही पार्ट है। अगर आप बेस ईयर क्वांटिटी को इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, वेट मान रहे हैं, उसको बोला जाता है लास्ट ईयर इंडेक्स, और अगर आप करंट ईयर क्वांटिटी को वेट मान रहे हैं उसको बोला जाता है
purchase index, और इन 200 क्यों किया जा रहा है? क्योंकि इंडिसेस आर यूजुअली कैलकुलेटेड एज परसेंटेज बेस ईयर क्वांटिटी को वेट मानेंगे तो क्या बोला जाएगा उसको? लास्ट ईयर इंडेक्स बोला जाएगा। करंट ईयर क्वांटिटी को वेट मानेंगे तो क्या बोला जाएगा? पास्ट ईयर इंडेक्स। तो इसको शॉर्ट में हम लोग एल से डिनोट करते हैं और इसको हम शॉर्ट में किससे डिनोट करते हैं? पी से। ये जितना भी आप फॉर्मूला सीख रहे हैं सब P01 का सीख रहे हैं, दैट इज इंडेक्स नंबर, प्राइस इंडेक्स नंबर ऑफ करंट ईयर ओवर बेस ईयर, प्राइस इंडेक्स नंबर ऑफ करंट ईयर ओवर बेस ईयर। मार्शल एजवर्थ क्या लेता है? एवरेज ऑफ द बेस ईयर एंड द करेंट ईयर। और यू कैन से इट इज सम बाय टेकिंग द सम ऑफ द बेस ईयर एंड करेंट ईयर, बाय टेकिंग द सम ऑफ द बेस ईयर एंड करेंट ईयर, बाय टेकिंग द सम ऑफ द बेस ईयर एंड करेंट ईयर। तो Q0 प्लस Qn का टोटल करने के बाद उसको वेट माना जाता है। इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, समेशन पी एन क्यू जीरो प्लस समेशन पी एन क्यू एन बाई समेशन पी जीरो क्यू जीरो प्लस समेशन पी जीरो क्यू एन इन 200। इसको मैंने एक स्टेप और क्यों लिखा, ये समझाने के लिए जिस बच्चा को लास्ट ईयर और पास्ट ईयर निकालना आता है वो इजीली क्या निकाल लेगा? मार्शल एजवर्थ भी निकाल लेगा, वो इजीली क्या निकाल लेगा? मार्शल एजवर्थ भी निकाल लेगा। शॉर्टकट कैसे याद रखे? न्यूमरेटर ऑफ एलएनपी बाय डिनोमिनेटर ऑफ एल एन पी, न्यूमरेटर ऑफ एल एन पी बाय डिनोमिनेटर ऑफ एल एन पी, न्यूमरेटर ऑफ एल एन पी बाय डिनोमिनेटर ऑफ एल एन पी, न्यूमरेटर ऑफ एल एन पी बाय डिनोमिनेटर ऑफ एल एन पी। फिशर्स को क्या बोला जाता है? ज्योमेट्रिक मीन ऑफ लास्ट पेयर्स एंड पास्ट है, ज्योमेट्रिक मीन ऑफ लास्ट पेयर्स एंड पास्ट है। ध्यान दीजिएगा इन 200 रूट के बाहर है, ज्योमेट्रिक मीन ऑफ लास्ट पेयर एंड पास्ट है। फिशर्स आइडियल प्राइस इंडेक्स का फॉर्मूला क्या है? ज्योमेट्रिक मीन ऑफ लास्ट पेयर्स एंड पास्ट है, दैट इज रूट ओवर एल इन टू पी। ठीक है, वेटेड एवरेज का फॉर्मूला होता है समेशन पी आर इंटू वेट बाय समेशन वेट, समेशन पी आर इंटू वेट बाई समेशन वेट। अब वेट को आप कुछ भी ले सकते हैं, समेशन पी आर इंटू वेट बाई समेशन वेट। अगर आप वेट को वैल्यू ले रहे हैं, अगर आप वेट को वैल्यू ले रहे हैं, क्या चीज़ का वैल्यू? वैल्यू ऑफ बेस ईयर, तो ये आपका लास्ट पेयर्स ही आएगा,
ये आपका लास्ट पेयर्स का फॉर्मूला ही आ रहा है, ये आपका लास्ट पेयर्स का फॉर्मूला ही आ रहा है। अगर आप वैल्यू को बेस ईयर ले रहे हैं, अगर आप वेट को बेस ईयर का वैल्यू ले रहे हैं, तो आपका वो लास्ट पेयर्स को ही बोलते हैं अपने। ठीक है, क्लियर है चीज? वरना नॉर्मल फॉर्मूला ये रहे, यहाँ पे है समेशन पी आर इंटू वेट बाई समेशन डब्ल्यू। एक फॉर्मूला और लिख लीजिए यहाँ पर, बाउलीज, बाउलीज मेजर का फॉर्मूला लिख लीजिए, दैट इज अरिथमेटिक मीन ऑफ एल एन पी, अरिथमेटिक मीन ऑफ एल एन पी। तो एल का जो भी आंसर आएगा, पी का जो भी आंसर आएगा, प्लस करके डिवाइड बाई टू। बाउलीज, उसको डॉर्बिश बाउली बोलते हैं, डॉर्बिश बाउलीज मेजर, अरिथमेटिक मीन ऑफ एल एन पी, दैट इज एल प्लस पी होल डिवाइडेड बाई टू। एल प्लस पी होल डिवाइडेड बाई टू। चलिए कुछ कुछ प्रैक्टिकल्स करते हैं, क्लियर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर वन लिखिए, कॉमोडिटी 2011 का प्राइस दिया हुआ है और 2015 का प्राइस दिया हुआ है। कॉमोडिटी में है एक्स वाई जेड डब्लू 1 2 3 4 और आपका यहाँ दिया हुआ है 5 4 3 2, ये दिया हुआ है। ठीक है, कैलकुलेट कैलकुलेट सिंपल एग्रीगेटिव मेथड, कैलकुलेट सिंपल एग्रीगेटिव मेथड, कैलकुलेट सिंपल एग्रीगेटिव मेथड। तो आप क्या करेंगे, आप क्या करेंगे, इसको नाम देंगे पी जीरो का, इसको नाम देंगे पी वन का, इसका टोटल करिए 10 और इसका टोटल करिए 14 आ रहा है आपका, करेक्ट? तो सैम का फॉर्मूला क्या होता है, समेशन पी वन बाई समेशन पी जीरो इंटू 100, 14/10 इंटू 100 डैट इज 140, 14/10 इंटू 100 दैट इज 140, दैट इज 140। चलिए क्वेश्चन नंबर टू, ईयर दिया हुआ है और प्राइस ऑफ राइस दिया हुआ है रुपीस पर केजी के फॉर्मेट में, ईयर दिया हुआ है और प्राइस ऑफ राइस दिया हुआ है रुपीस पर केजी के फॉर्मेट में, 2013
2014, 2015, 2016, 2017 और ये है 20, 25, 30, 45, 63 हम लोगों को निकालने बोल रहा है। केस वन में इंडेक्स नंबर टेकिंग बेस एज 2013, इंडेक्स नंबर टेकिंग बेस एज 2013, तो क्या करेंगे हम लोग, 20 by 20 into 100, 25 by 20 into 100, 30 by 20 into 100, 45 by 20 into 100 और 63 by 20 into 100, 63 by 20 into 100। तो पहला वाला का आंसर कितना आ रहा है, 100। दूसरा वाला का 125, फिर 150, फिर 225 की 250, कितना आ रहा है, 225 आएगा। और लास्ट वाला कितना आ रहा है, 315, 315। चलिए केस टू निकालिए, इंडेक्स नंबर टेकिंग बेस एज 2016, इंडेक्स नंबर टेकिंग बेस एज 2016। सबसे पहले क्या आएगा, 20 by 45 into 100, कितना आ रहा है, 44.44। फिर नेक्स्ट वाला का क्या हो जाएगा, 25 by 45 into 100, कितना, 56 हो जाएगा ना। फिर क्या है, 30 by 45 into 100, कितना आ रहा है, 66.67। फिर आएगा 45 by 45 into 100, 100। फिर आएगा 63 by 45 into 100, 140। बोला गया था ना बेस का तीन वेरिएंट होता है, फिक्स्ड, चेन और एवरेज। तो ये दोनों क्या था, फिक्स्ड था। अब टेकिंग 2013 to 2015 एज एवरेज, टेकिंग एवरेज ऑफ 2013 to 2015 एज बेस। सबसे पहले तो एवरेज निकालना होगा हमको, 20 plus 25 plus 30 by 3, दैट इज इक्वल टू 25, 20 plus 25 plus 30 by 3, तो मेरा क्या आ गया, एवरेज क्या आ गया, बस अब निकाल लो फटाफट, 20 by 25 into 100, 25 by 25 into 100, 30 by 25 into 100, 45 by 25 into 100 और 63 by 25 into 100, कितना रहा आंसर, पहला वाला का, दूसरा वाला का, तीसरा वाला का, 120। फिर कितना आएगा, 180। और लास्ट वाला का,
क्लियर? ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर 3 में लिखो, सॉल्व क्वेश्चन नंबर 1 बाय सिंपल रिलेटिव मेथड एएम, बाय सिंपल रिलेटिव मेथड एएम, बाय सिंपल रिलेटिव मेथड एएम। तो एक कॉलम बनेगा कॉमोडिटी का, एक बनेगा पी जीरो का, एक बनेगा पी वन का, एक बनेगा पी आर का, दैट इज पी वन बाई पी जीरो इन टू हंड्रेड। तो कॉम्पिटिटिव में क्या था, एक्स वाई जेड डब्लू, तो पी आर में ये आ जाएगा 500, 200, 100, 50, उसका टोटल हो जाएगा 850। तो फॉर्मूला क्या है, समेशन पी आर बाई स्मॉल एन, 850/4, 212 रुपया 50, 212.50, 212.50, 212.50, 212.50। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4। पहले मैं क्वेश्चन लिखूंगा फिर आप कॉपी करेंगे। कॉमोडिटी दिया हुआ है, बेस ईयर का प्राइस और क्वांटिटी दिया है, करंट ईयर का प्राइस और क्वांटिटी दिया है। कॉमोडिटी में है ए बी सी डी, ये है 1, 2, 3, 4, ये है 6, 7, 8, 9, ये है तुम्हारा 5, 4, 3, 2 और ये है 8, 7, 6, 5। ठीक है, हमको इसमें क्या क्या निकालना है देख लो ध्यान से। सबसे पहले क्या निकालना है वो छोड़ो, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आएगा हम कॉलम कैसे बनाएंगे वो देखो। क्या दिया हुआ है तुमको, तुमको पी जीरो दिया हुआ है, क्यू जीरो दिया हुआ है, पी वन दिया हुआ है और क्यू वन दिया हुआ है, करेक्ट? पी वन बोल लो या पी एन बोल लो, क्यू वन बोल लो या क्यू एन बोल लो। ठीक है, तो हम लोग को डिपेंडिंग अपॉन द क्वेश्चन पूछ सकता है पी जीरो क्यू एन, पी जीरो क्यू जीरो, पी एन क्यू जीरो, पी एन क्यू एन, ये पूछ सकता है हमसे। अब पी जीरो क्यू एन का मतलब क्या हो गया, दोनों कॉलम दिया हुआ ही है, मल्टीप्लाई करके ये मेरा ए बी सी और डी, चलो मल्टीप्लाई करके निकालो, 1 × 8 8, 2 × 7 14, 3 × 6 18, 4 × 5 20, ये हो जाएगा आपका 6 14 24 36। आपका आ गया पी एन क्यू जीरो 30 28 24 18, 40 28 18 10। अब मेरे को चारों कॉलम का क्या करना है, टोटल करना है, 22 40 60 20 44 80 58 70 82 100 68 86 96। तो ये मेरा चारों कॉलम का टोटल आ गया, ये मेरा चारों कॉलम का टोटल आ गया। अब एक एक करके
मेरे को आप लोग बताएंगे एल का फॉर्मूला क्या है, समेशन पी एन क्यू जीरो बाई समेशन पी जीरो क्यू जीरो इंटू क्या, 100। तो पी एन क्यू जीरो क्या है, 100 है, और पी जीरो क्यू जीरो क्या है, 80 है इंटू 100। आंसर आ कितना आ गया, 125। आंसर कितना आ गया, 125। सिमिलरली 500 निकालो, समेशन पी एन क्यू एन बाई समेशन पी जीरो क्यू एन इंटू क्या, तो 96 बाई 60 इंटू क्या, आंसर आ गया 160। है ना। अब अगर हम लोग को बाउलीज निकालने बोलेगा तो हम लोग क्या करेंगे, 125 प्लस 160 बाई 2 दैट इज 142.50। 142.50 यही हम लोग को अगर फिशेस निकालने बोल देगा तो रूट ओवर क्या हो जाएगा, 125 इंटू 160, ऑलरेडी इंटू 100 किया हुआ है तो हम लोग को करने का दरकार नहीं है। कितना आ रहा है, 141.42। अच्छा यहां पर एक नोट दे देना कि P01 का जो फिशर्स होगा वो हमेशा P01 का बाउलिस से लेस होगा। कैसे सर, सिंस AM इज ग्रेटर देन इक्वल्स टू GM, सिंस AM इज ग्रेटर देन इक्वल्स टू GM तो बाउलिस का आंसर हमेशा बड़ा आएगा फिशर्स से। एक और सीखे थे हम लोग, मार्शल एजवर्थ समेशन पी एन क्यू जीरो प्लस समेशन पी एन क्यू एन बाई समेशन पी जीरो क्यू जीरो प्लस समेशन पी जीरो क्यू एन इंटू क्या, 100। मेरे को बताओ पी एन क्यू एन का वैल्यू क्या था, 100 था और ये था 96 और ये 80 प्लस 60 तो टोटल क्या हो जा रहा है, 196 बाई 140 इंटू 100। 196 बाई 140 इंटू 100 कितना आ रहा है, 140 आ रहा है। कितना आ रहा है, 140 आ रहा है। ठीक है, तो अभी तक हम लोग जो भी सीखे हैं उसका प्रैक्टिकल्स हम लोग कर लिए, ऐसा कोई भी चीज का प्रैक्टिकल आप लोग ने नहीं किया हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कौन सा होगा, 5। कॉम्पिटिटी दिया हुआ है ए बी सी डी, पी जीरो दिया हुआ है 1 2 3 4, क्यू जीरो दिया हुआ है क्या 6 7 8 9, पी वन दिया हुआ है 5 4 3 2। तुमको एग्जाम में बोलेगा वेटेड रिलेटिव अरिथमेटिक मीन, ये बोलेगा एग्जाम में। क्या दिया हुआ, क्या है तुमको क्यू जीरो दिया हुआ है ना, क्या दिया हुआ है तुमको क्यू जीरो दिया हुआ है तो हाँ, तो इसका जो आंसर होगा वो लास्ट पेयर्स ही होगा।
इसका जो आंसर होगा वो लास्ट पेयर्स ही होगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट हेडिंग दो, चेन इंडेक्स नंबर, हेडिंग दो चेन इंडेक्स नंबर। पहले हम लोग क्या करते हैं, लिंक रिलेटिव निकालते हैं एंड देन उसको चेन करते हैं बाय सक्सेसिव मल्टीप्लीकेशन टू फॉर्म अ चेन इंडेक्स। कॉपी दिस, अंडर दिस मेथड द रिलेटिव्स ऑफ ईच ईयर, द रिलेटिव्स ऑफ ईच ईयर, द रिलेटिव्स ऑफ ईच ईयर आर फर्स्ट रिलेटेड टू द प्रीसीडिंग ईयर, आर फर्स्ट रिलेटेड टू द प्रीसीडिंग ईयर, कॉल द लिंक रिलेटिव्स, एंड देन दे आर चेन टूगेदर बाय सक्सेसिव मल्टीप्लीकेशन, एंड देन दे आर चेन टूगेदर बाय सक्सेसिव मल्टीप्लीकेशन टू फॉर्म अ चेन इंडेक्स, टू फॉर्म अ चेन इंडेक्स, टू फॉर्म अ चेन इंडेक्स। ठीक है, देखिए चेन इंडेक्स का फॉर्मूला लिखिए, लिंक रिलेटिव ऑफ करेंट ईयर इनटू चेन इंडेक्स ऑफ द प्रीवियस ईयर बाय 100, लिंक रिलेटिव ऑफ द करेंट ईयर इनटू चेन इंडेक्स ऑफ द प्रीवियस ईयर बाय 100। लिंक रिलेटिव ऑफ द करेंट ईयर इनटू चेन इंडेक्स ऑफ द प्रीवियस ईयर बाय 100। ठीक है, चलिए क्वेश्चन कॉपी करिए। ईयर दिया हुआ है आपको, ईयर दिया हुआ है, प्राइस दिया हुआ है, ईयर और प्राइस दिया रहेगा, या तो एग्जाम में ईयर और प्राइस दिया रहेगा या एग्जाम में ईयर और लिंक रिलेटिव दिया रहेगा। तो ध्यान से मेरा बात सुनो, अगर ईयर और प्राइस दिया हुआ है, अगर ईयर और प्राइस दिया हुआ है तो हम लोग को पहले क्या निकालना पड़ेगा, लिंक रिलेटिव, एंड उसके बाद क्या निकालना पड़ेगा, चेन इंडेक्स। और अगर ईयर और लिंक रिलेटिव दिया रहेगा तो सीधा क्या निकाल लेंगे, चेन इंडेक्स। ठीक है, तो ईयर और प्राइस कॉपी करिए, देख सकते हैं फर्स्ट ईयर का लिंक रिलेटिव क्या निकलिया है, 100 लिया है। क्यों? क्योंकि इसके पहले का हम लोग को डेटा पता ही नहीं है, इसीलिए उसको क्या अजम्पशन लिया गया है, 100। तो देखो ये कैसे निकल रहा है, 60/50 × 100, 62/60 × 100, लिंक रिलेटिव तो ऐसे ही निकलता है ना, जिस साल का निकाल रहे उसके पिछले वाले साल के प्राइस से डिवाइड करना है। फर्स्ट ईयर का 100 क्या लिया जाता है, अजम्पशन, ये अज्यूम किया जाता है कि ये 100 है। चेन इंडिसेस भी, बेस ईयर का तो 100 ही होगा ना,
और जब चेन इंडिसेस भी निकालो तो फॉर्मूला क्या बोल रहा है, लिंक रिलेटिव ऑफ करेंट ईयर इन टू, देखो वापस से ध्यान से एकदम, लिंक रिलेटिव ऑफ करेंट ईयर इन टू क्या, चेन बेस ऑफ प्रीवियस ईयर बाई, तो दिस इन टू दिस डिवाइडेड बाई 100 इज दिस, दिस इन टू दिस डिवाइडेड बाई 100 इज दिस। ठीक है, और भी है, कंप्लीट कर लो सम्स को। अब आपको एक बता दें कि लिंक रिलेटिव में तो फिर भी हर साल चेंज दिख रहा है ना आपको, तो चेन इंडिसेस के लिए आपको लिंक रिलेटिव का दरकार नहीं है, क्योंकि जो चेन इंडिसेस है ना अल्टीमेटली ये फिक्स्ड इंडिसेस का रूप धारण कर ले रहा है। कैसे, कैलकुलेटर निकालो, 60/50 × 100 कितना होता है, मेरा बोलने का मतलब क्या है, टेकिंग बेस एज दिस, अगर आप इसका सबका इंडेक्स नंबर निकालेंगे ना तो यही वाला वैल्यू आएगा सारा। ट्राई करके देखिए, 82/50 करिए कितना आता है, 82/50 × 100, हाँ तो अप्रोक्सीमेशन अगर करेंगे तो वही आएगा आपका। ठीक है, तो लिखिए आप लिंक रिलेटिव रिवील एनुअल चेंजेस विथ रेफरेंस टू द प्रीवियस ईयर, लिंक रिलेटिव्स रिवील एनुअल चेंजेस विथ रेफरेंस टू द प्रीवियस ईयर। बट व्हेन दे आर चेंज्ड, दे चेंज ओवर टू अ फिक्स्ड बेस फ्रॉम विच दे आर चेंज्ड, विच इन द अबव एग्जाम्पल इज द ईयर 1991। लिंक रिलेटिव्स रिवील एनुअल चेंजेस विथ रेफरेंस टू द प्रीवियस ईयर, बट व्हेन दे आर चेंज्ड, दे चेंज ओवर टू अ फिक्स्ड बेस फ्रॉम विच दे आर चेंज्ड, विच इन द अबव एग्जांपल इज 1991। मतलब चेन इंडिसेस का आंसर इज इक्वल्स टू
fixed base indices with base year as 1991. ठीक है, तो अगर ईयर और प्राइस दिया रहेगा, बोलेगा चेन इंडेक्सेस निकालो, तो क्या निकालना है? मतलब फिक्स बेस इंडेक्सेस निकालना है टेकिंग दिस एज द बेस ईयर। लेकिन अगर ईयर और लिंक रिलेटिव दिया रहेगा तो तुमको मेहनत करके क्या निकालना पड़ेगा? चेन इंडेक्सेस। ठीक है, नेक्स्ट हेडिंग देगा क्वांटिटी इंडेक्स नंबर। नेक्स्ट हेडिंग देगा क्वांटिटी इंडेक्स नंबर। सेम फॉर्मूला, सेम फॉर्मूला, बस पी के जगह क्यू, पी हैज रिप्लेस्ड क्यू एंड क्यू हैज बीन रिप्लेस्ड बाय पी। सब कुछ सेम है, सब कुछ सेम है। किया, ठीक है, वैल्यू इंडिसेस, दिस इज द फॉर्मूला, वैल्यू इंडिसेस। और वैल्यू का मतलब क्या होता है? प्राइस इनटू क्वांटिटी, प्राइस इनटू क्वांटिटी। सर एक बात बताइए, समेशन पीएन क्यूएन इज इक्वल टू समेशन क्यू एन पी एन? यस। ठीक है, नेक्स्ट, यूजफुलनेस ऑफ इंडेक्स नंबर। अभी तक तो हम लोग क्या पढ़ लिए? वेरियस टाइप्स ऑफ इंडेक्स नंबर पढ़ लिए। अब इसका क्या यूज है, इसका कुछ क्या क्या लिमिटेशंस है, पहले देखो यूजफुलनेस देखते हैं। एज द इंडिसेस आर कंस्ट्रक्टेड मोस्टली फ्रॉम डेलिबरेट सैंपल्स, चांसेस ऑफ एरर्स क्रीपिंग इन कैन नॉट बी ऑलवेज अवॉइडेड। सबसे बड़ा लिमिटेशन तो ये है कि आपका जो एरर है उसको आप अवॉइड नहीं कर सकते हैं। सिंस इंडेक्स नंबर्स आर बेस्ड ऑन सम सेलेक्टेड आइटम्स, दे सिंपली डिपिक्ट द ब्रॉड ट्रेंड एंड नॉट द रियल पिक्चर। ये ओवरऑल एक ट्रेंड रिवील कर सकता है, लेकिन रियल पिक्चर मतलब क्या बोलते हैं इसको, एब्सोल्यूट पिक्चर नहीं देगा, रीजनेबल पिक्चर देगा। सिंस मेनी मेथड्स आर एम्प्लॉयड फॉर कंस्ट्रक्टिंग इंडेक्स नंबर, द रिजल्ट गिव्स डिफरेंट वैल्यूज एंड दिस एट टाइम क्रिएट्स कंफ्यूजन। इट इज क्रिएटिंग व्हाट? कंफ्यूजन। ठीक है, तो पहला पॉइंट क्या लिखेगा, लिमिटेशंस का पहला पॉइंट लिखो, चांसेस ऑफ एरर्स क्रीपिंग इन कैन नॉट बी ऑलवेज अवॉइडेड, chances of errors creeping in cannot be always avoided, chances of errors creeping in cannot be always avoided. Number two, they simply depict the broad trend and not the real picture. Bracket mein, since they are based on selected items, since they are based on selected items, since they are based on selected items. And number three, many methods gives different values creating confusion, creating confusion, क्रिएटिंग कंफ्यूजन। अब कहां कहां पर यूजफुल है ये? ये पॉलिसी बनाने में हेल्प करता है, इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस में, इंटेलिजेंस मेजर करने में, कोशेंट रिसर्च एक्सेट्रा। दे रिवील ट्रेंड्स एंड टेंडेंसीज इन मेकिंग इंपॉर्टेंट कंक्लूजन इन साइक्लिकल फोर्सेस, इरेगुलर फोर्सेस, फोरकास्टिंग फ्यूचर इकोनॉमिक एक्टिविटी में बहुत इंपॉर्टेंट एक हिस्सा है ये।
इसको टाइम सीरीज एनालिसिस में यूज किया जाता है फॉर स्टडिंग लॉन्ग टर्म ट्रेंड, डिफ्लेटिंग एंड ऑल्सो मेजरिंग द कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स. कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स का मतलब क्या होता है? एक पर्टिकुलर एरिया में, आपको पता है अगर एक ही टीचर दो अलग अलग एरिया में आके पढ़ा रहा है वो अलग अलग फीस चार्ज करता है. क्यों? बिकॉज पर कैपिटा इनकम ऑफ अ एरिया डिफर्स. आज शॉर्टलेक का जो पर कैपिटा इनकम है और बिहारा का जो पर कैपिटा इनकम है वो सेम नहीं हो सकता. मकान का वैल्यू, जमीन तो इंडिया का ही है बट अलग अलग जगह में मकान का वैल्यू क्यों डिफर करता है? बिकॉज ऑफ द एरिया, द लोकैलिटी. तो वही बोल रहा है कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स मैटर करता है. क्योंकि अगर मान लीजिए एक 5-स्टार होटल है, ठीक है, वो स्लम एरिया में खोल दिया तो क्या चलेगा? नहीं चलेगा. लेकिन एक नॉर्मल सा ढाबा है जो रीजनेबल खाना देता है, 10 रुपये में भात दाल आलू सब्जी, वो चलेगा? हाँ वो चलेगा. क्यों? वहाँ पे वो रिक्वायर्ड है. तो हम लोग जो भी अपना बिजनेस करते हैं सबसे पहले हम लोग क्या जानते हैं? कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स. ठीक है, तो यूजफुल का पहला पॉइंट लिखिए, फ्रेमिंग सुटेबल पॉलिसीज इन इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस. फ्रेमिंग सुटेबल पॉलिसीज इन इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस, मेकिंग इंपॉर्टेंट कंक्लूजन्स इन साइक्लिकल इरेगुलर फोर्सेस. मेकिंग इंपॉर्टेंट कंक्लूजन इन साइक्लिकल फोर्सेस, इरेगुलर फोर्सेस. इंपॉर्टेंट इन फोरकास्टिंग फ्यूचर इकोनॉमिक एक्टिविटी. इंपॉर्टेंट इन फोरकास्टिंग फ्यूचर इकोनॉमिक एक्टिविटी. Very useful in deflating. और इसका वन ऑफ द इकोनॉमिक, वन ऑफ द बेनिफिशियल एप्लीकेशन इज कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स. ठीक है, अब डीफ्लेटिंग का फॉर्मूला लिखिए, करंट वैल्यू बाय प्राइस इंडेक्स ऑफ करंट ईयर. करंट वैल्यू बाय प्राइस इंडेक्स ऑफ करंट ईयर. ये जो है ये अभी के हिसाब से है, तो क्या ग्रोथ हुआ नहीं हुआ आपको समझ में नहीं आएगा. मैंने क्या कहा था, स्टैंडर्ड पॉइंट ऑफ कंपैरिजन क्या होता है? बेस ईयर. तो ये जो वैल्यू है वो इसके टर्म्स में है, तो हम लोग को क्या करना है, इसको ओरिजिनल में लेकर आना है. तो कैसे करेंगे? दिस डिवाइडेड बाय दिस इनटू 100 करके देखो आ रहा है क्या. 7499 डिवाइडेड बाय 113.1 इनटू 100 कितना आया? 100. फटाफट कॉपी कर लेना. ये डिफ्लेटिंग है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है. इसको डिफ्लेटिंग बोलते हैं. करंट वैल्यू बाय प्राइस इंडेक्स ऑफ करंट ईयर. और बेस ईयर को तो 100 मानता ही है. करंट वैल्यू बाय प्राइस इंडेक्स ऑफ करंट ईयर. कैसे आया एक तो दिखा दे रहे हैं यहाँ पर. 7499 बाई 113.10 इंटू 100 लास्ट वाला भी दिखा दे रहे हैं. 9323
by 127.7. क्वेश्चन कॉपी कर लिया ये ला, ठीक है। और एक फॉर्मूला लिख लो डिफ्लेटिंग का, करंट वैल्यू इनटू बेस प्राइस बाय करंट प्राइस, करंट वैल्यू इनटू बेस प्राइस बाय करंट प्राइस। अब रियल वेज इंडेक्स ऐसे निकालते हैं, लिखो तो रियल वेज इंडेक्स कैसे निकालते हैं। स्टेप वन रियल वेज, स्टेप वन रियल वेज इक्वल्स टू मनी वेज बाय प्राइस इंडेक्स इनटू 100। स्टेप वन रियल वेज इक्वल्स टू मनी वेज बाय प्राइस इंडेक्स इनटू 100, ठीक है। अब मनी वेज इंडेक्स कैसे निकालते हैं, रियल वेज बाय मनी वेज ऑफ बेस ईयर इनटू 100। स्टेप टू मनी वेज इंडेक्स कैसे निकालते हैं, रियल वेज बाय मनी वेज ऑफ द बेस ईयर इनटू 100। तो रियल वेज इंडेक्स का फॉर्मूला क्या हो गया, मनी वेज इंडेक्स बाय प्राइस, मनी वेज इंडेक्स बाय प्राइस इंडेक्स इनटू 100, मनी वेज इंडेक्स बाय प्राइस इंडेक्स इनटू 100, मनी वेज इंडेक्स बाय प्राइस इंडेक्स इनटू 100। ठीक है, इस पे एक प्रैक्टिकल लिखो, ईयर दिया हुआ है, डेली वेज दिया हुआ है और सीपीआई दिया हुआ है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। ईयर में दिया हुआ है 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015। डेली वेजेस में दिया हुआ है 80, 108, 125, 125 के बाद में है 147, 216, 230 और इसमें है 100, 120, 125, 140, 180 और 200। ये क्वेश्चन है, तो सबसे पहले क्या निकालेंगे हम लोग, स्टेप वन रियल वेज, क्या फॉर्मूला है, क्या फॉर्मूला है, तो बताओ कितना कितना आ रहे हैं। एट्टी बाई हंड्रेड इंटू 100 कितना आएगा, 80, 108 बाई 120 इंटू 100 कितना आएगा, 90, 125 बाई 125 इंटू 100 कितना आएगा, 100, फिर आएगा 105, करो कितना आ रहा है, 120, 115। ये तो फॉर्मूला है, हाँ, मनी वेज बाई ये। स्टेप टू में क्या निकालना है हम लोग को, मनी वेज इंडेक्स, क्या फॉर्मूला है, रियल वेज बाई प्राइस इंडेक्स, मतलब 80 बाई 100 इंटू 100, 80 बाई 100 इंटू 100
90 बाई 120 इंटू 100 कितना आ रहा है? और बोलो कितना कितना आ रहा है? क्या बोल रहा है? तुम लोग गलत बोल रहे हैं। मनी वेज? नहीं, मनी वेज इंडेक्स का फॉर्मूला दूसरा है। मनी वेज इंडेक्स का फॉर्मूला क्या है? रियल वेज बाई मनी वेज ऑफ बेस ईयर। तो 90 बाई 80 इंटू 100 करो कितना आता है? अब स्टेप थ्री क्या? रियल वेज इंडेक्स, इसका फॉर्मूला क्या है? रियल वेज इंडेक्स का फॉर्मूला क्या है? मनी वेज इंडेक्स बाय प्राइस इंडेक्स, मतलब दिस बाय दिस इनटू 100, 100 बाय 100 इनटू 100, 100 होता है 112.50 डिवाइडेड बाय 120 इनटू 100, 93.75। फिर ये भी 100 ही आएगा, फिर 131.25 डिवाइडेड बाई 140 इंटू 100 कितना आ रहा है? 93.75। फिर 150 बाई 180 इंटू 100 83.33। और लास्ट वाला निकालो, सेवेंटी। हाँ देख लो भाई, परचेजिंग पावर ऑफ मनी का फॉर्मूला लिखो, वन बाई प्राइस इंडेक्स। परचेजिंग पावर ऑफ मनी का मतलब लिखो वन बाई प्राइस इंडेक्स। और डिफ्लेटिंग के लिए लिखो, डिफ्लेटिंग मींस मेकिंग अलाउंसेस फॉर द इफेक्ट ऑफ चेंजिंग प्राइस लेवल। डिफ्लेटिंग मींस मेकिंग अलाउंसेस फॉर द इफेक्ट ऑफ चेंजिंग प्राइस लेवल्स। डिफ्लेटिंग मीन्स मेकिंग अलाउंसेस फॉर द इफेक्ट ऑफ चेंजिंग प्राइस लेवल्स। डिफ्लेटिंग मीन्स मेकिंग अलाउंसेस फॉर द इफेक्ट ऑफ चेंजिंग प्राइस लेवल्स। दिस प्रोसेस इज यूज टू डिटरमाइन रियल प्राइस। दिस प्रोसेस इज यूज टू डिटरमाइन रियल प्राइस। दिस प्रोसेस इज यूज टू डिटरमाइन रियल प्राइस। अब लिखो, फ्रॉम द अबव इलस्ट्रेशन आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। फ्रॉम द अबव इलस्ट्रेशन आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। नंबर वन, कैलकुलेट द परचेजिंग पावर ऑफ रूपी। कैलकुलेट द परचेजिंग पावर ऑफ रूपी। कैलकुलेट द परचेजिंग पावर ऑफ रूपी for the year 2015, for the year 2015 as compared to the year 1999, as compared to the year 2000, sorry 2010, as compared to the year 2010, as compared to the year 2010, full stop.
what is the significance of this result? What is the significance of this result? तो सबसे पहले तो क्या लिखेगा? Purchasing power of 2015 with respect to 2010, 100 by 200, 0.50, लिखो. It means a rupee of 2010. It means a rupee of 2010 is worth only 50 paise in 2015. It means a rupee of 2010 is worth only 50 paise. Is worth only 50 paise in 2015. Question number 2. How much is the worth of 1 rupee? How much is the worth of 1 rupee of 2010 in 2014? Of 2010 in 2014, तो क्या होगा? 100 by 180. 100 by 180. सेम क्वेश्चन था, ऊपर नीचे खाली ईयर चेंज कर दिया है. क्वेश्चन नंबर 3. इन विच ईयर did the people have the greatest buying power? In which year did the people have the greatest buying power? In which year did the people have the greatest buying power? Likhna, the year in which real wage was maximum. The year in which the real wage was maximum. The year in which the real wage was maximum. Answer क्या है? 2014. Answer क्या है? 2014. ठीक है. क्वेश्चन नंबर 4 लिखो. व्हाट परसेंटेज इंक्रीज इन डेली वेजेस फॉर द ईयर 2010 इज रिक्वायर्ड व्हाट परसेंटेज इंक्रीज in daily wages for the year 2010 is required bracket mein so that they enjoyed the greatest buying power. So that they enjoy the greatest buying power. To greatest buying power hum log ke paas kaun se saal mein tha? 2014 ka index kitna tha? 180 tha. Iska matlab 2010 mein salary tha kitna? 100. होना कितना चाहिए था? तो चेंज कितना है? 80. परसेंटेज चेंज कैसे निकालते हैं? 80 by 100 into 100 कितना आएगा? 80%. 2010 में ये था और ये होना था, तो चेंज कितना चाहिए? 80. तो परसेंटेज चेंज कैसे आएगा? 80 बाय जो था इनटू 100. 80% इंक्रीज चाहिए मेरे को.
आपको लिए। क्लियर है? चलिए हेडिंग दीजिए, शिफ्टिंग एंड स्प्लाइसिंग ऑफ इंडेक्स नंबर। शिफ्टिंग एंड स्प्लाइसिंग ऑफ इंडेक्स नंबर, एक बेस शिफ्टिंग का बात कर रहा है और एक बात करता है दो अलग अलग सीरीज को एक में कैसे कन्वर्ट करेंगे। एक बात कर रहा है बेस शिफ्टिंग का, तो ये मेरा ओरिजिनल प्राइस इंडेक्स है, तो ऑब्वियस बात है ये मेरा क्या होगा, बेस ईयर। अब बेस किस में शिफ्ट किया है ये लोग, 1990 में। किस में शिफ्ट किया है, 1990 में। तो क्या करेंगे आप लोग, फॉर्मूला लिखिए, ओरिजिनल प्राइस इंडेक्स बाय प्राइस इंडेक्स ऑफ द ईयर ऑन विच इट हैज टू बी शिफ्टेड इनटू 100। ये मेरा शिफ्टेड प्राइस इंडेक्स का फॉर्मूला है, प्रैक्टिकल नहीं भी आता है तो थ्योरी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये डिफ्लेटिंग शिफ्टेड प्राइस इंडेक्स सब थ्योरी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओरिजिनल प्राइस इंडेक्स बाय प्राइस इंडेक्स ऑफ द ईयर ऑन विच इट हैज टू बी शिफ्टेड, तो बहुत सिंपल है, सबको 140 से डिवाइड करके इनटू 100। ये सबको 1990 का जो बेस ईयर है उसे डिवाइड करके इनटू 100, देखो आंसर आ जाएगा। सबको 140 से डिवाइड करके इनटू 100, ठीक है। स्प्लाइसिंग टू सेट ऑफ प्राइस इंडेक्स नंबर कवरिंग डिफरेंट पीरियड्स ऑफ टाइम इज यूजुअली रिक्वायर्ड व्हेन देयर इज अ मेजर चेंज इन क्वांटिटी वेट। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, स्प्लाइसिंग कब रिक्वायर्ड होता है, व्हेन देयर इज अ मेजर चेंज इन क्वांटिटी वेट्स। इट मे ऑल्सो बी नेसेसरी ऑन अकाउंट ऑफ अ न्यू मेथड ऑफ कैलकुलेशन और द इंक्लूजन ऑफ न्यू कॉमोडिटी इन द इंडेक्स। तो अभी तक तीन पॉइंट ऐसा पता चला जिसके कारण स्प्लाइसिंग होता है, कब कब। पहला बात तो मेजर चेंज इन क्वांटिटी वेट्स, फिर न्यू इंक्लूजन ऑफ कॉमोडिटी या न्यू मेथड ऑफ कैलकुलेशन। हमारे बुक में ये तीन वेज दिया हुआ है जब स्प्लाइसिंग का दरकार पड़ता है, व्हेन देयर इज अ मेजर चेंज इन क्वांटिटी वेट और व्हेन देयर इज अ न्यू मेथड ऑफ कैलकुलेशन और न्यू इंक्लूजन ऑफ न्यू कॉमोडिटी इन द इंडेक्स। देखिए ये मेरा ओल्ड प्राइस इंडेक्स है, ये मेरा न्यू प्राइस इंडेक्स है, दोनों को मिला के एक करना है हमको। तो इस 100 का मतलब क्या हो गया, 114.2। 100 का मतलब क्या हो गया, 114.2। तो पता क्या होता है, दिस डिवाइडेड बाय दिस हो गया, करके देखो। अगर आप यहां से यहां आ रहे हैं तो आपको क्या करना है, इस साल में इसका क्या वैल्यू था, तो 114.2 यहां का 100 है तो यहां का 100 क्या होगा, कम होगा, बीस कम होगा ना, यहां का 114.2 यहां का 100 है, तो क्या करेंगे हम लोग, 100 डिवाइडेड बाय 114.2 इनटू 100, 102.3 डिवाइडेड बाय 114.3, ये मेरा बेस हो गया अब, क्योंकि इसका मतलब होता है 100, तो हम सबको इससे डिवाइड करके इनटू 100 करेंगे। और अगर यहां से यहां जाना होता तो
सबको इनटू करते 114.2 बाय 100 से। जब तुम यहां से यहां आ रहा है, 100 कौन सा वो देख लो पहले, तुम 100 कौन सा वो देख लो। इसका मतलब क्या हुआ, यहां का 100 यहां का 114.2 है, तो लॉजिकली यहां पर क्या होगा, कम होगा। बगल में कॉलम और बना लेना जहां पर ये 100 होगा, ये 102.3 होगा, ये 105.3 होगा, ये 107.6 होगा, ये 111.9 होगा, 114.2 होगा। अब तुम क्या करेगा, इनटू ये 102.5 इनटू 114.2 बाय 100, 117.06। वैसे करे करो, चलो फटाफट। यहां से यहां करने के लिए डिवाइडेड बाय 114.2 इनटू 100, और यहां से यहां करने के लिए मल्टीप्लाई बाय 114.2 डिवाइडेड बाय 100। प्लीज मेक इट फास्ट। यहां क्या किया ये लोग, ओल्ड को न्यू में कन्वर्ट किया है। अगर न्यू को ओल्ड में बोलता तो इनटू डिवाइड करके करते हैं। क्लियर, आंसर बताएगा सर कितना कितना है। ठीक है, ये ओल्ड टू न्यू है और ये क्या है, न्यू टू ओल्ड। आगे बढ़ रहे हैं, टेस्ट ऑफ एडिक्वेसी। चार एरो निकाल लेना इसमें से पहले ही, टेस्ट ऑफ एडिक्वेसी से चार एरो निकाल लेना, चार एरो निकाल लेना। पहला होता है यूनिट टेस्ट, दूसरा टाइम रिवर्सल टेस्ट, तीसरा होता है फैक्टर रिवर्सल टेस्ट, और चौथा होता है सर्कुलर टेस्ट। यूनिट टेस्ट में लिखना शुड बी इंडिपेंडेंट ऑफ यूनिट, एंड इसके अलावा सब सेटिस्फाई करता है इसको। यूनिट टेस्ट में लिखना है शुड बी इंडिपेंडेंट ऑफ द यूनिट एक्सेप्ट फॉर सिंपल एग्रीगेटिव इंडेक्स, ऑल अदर फॉर्मूला सेटिस्फाई दिस टेस्ट, ऑल अदर फॉर्मूला सेटिस्फाई दिस टेस्ट। ठीक है, तो यूनिट टेस्ट क्लियर हो गया। इंडिपेंडेंट ऑफ यूनिट का मतलब होता है यूनिट फ्री, इंडिपेंडेंट ऑफ यूनिट का मतलब होता है यूनिट फ्री, इंडिपेंडेंट ऑफ यूनिट का मतलब होता है यूनिट फ्री। ठीक है,
टाइम रिवर्सल टेस्ट का मतलब क्या होता है? ये एक ऐसा टेस्ट है जो चेक करता है फॉर्मूला फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड दोनों वैलिड रहेगा कि नहीं रहेगा, वन ऑन जीरो एंड जीरो एंड वन बोथ। P01 into P10 is equals to 1. ये टेस्ट करते क्यों हैं? ताकि हम लोग चेक करें कि फॉरवर्ड बैकवर्ड दोनों वे से ये मेथड वर्क करेगा या नहीं। LNP इस टेस्ट को सेटिस्फाई नहीं करता है, लेकिन फिशर्स करता है। LNP इस टेस्ट को सेटिस्फाई नहीं करता है बट फिशर्स करता है। कोई भी फॉर्मूला सेलेक्ट करते वक्त ये वाला और इसके बाद वाला टेस्ट, ये वाला और इसके बाद वाला टेस्ट को देखा जाता है फॉर कंसिस्टेंसी चेक। कोई भी फॉर्मूला सेलेक्ट करते वक्त टाइम रिवर्सल टेस्ट एंड फैक्टर रिवर्सल टेस्ट आर कंसिडर्ड नेसेसरी इन टेस्टिंग द कंसिस्टेंसी। पूछ सकता है थ्योरी में कि इन टेस्टिंग द कंसिस्टेंसी ऑफ द फॉर्मूला विच टेस्ट आर नेसेसरी, टाइम रिवर्सल टेस्ट एंड फैक्टर रिवर्सल टेस्ट। टाइम रिवर्सल टेस्ट एंड फैक्टर रिवर्सल टेस्ट। फैक्टर रिवर्सल टेस्ट का मतलब होता है कि प्रोडक्ट ऑफ प्राइस इंडेक्स एंड क्वांटिटी इंडेक्स शुड बी इक्वल टू द वैल्यू इंडेक्स। प्रोडक्ट ऑफ प्राइस इंडेक्स एंड क्वांटिटी इंडेक्स शुड बी इक्वल टू द कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यू इंडेक्स। दिस इज द फॉर्मूला फॉर वैल्यू इंडेक्स। अब ये दोनों टेस्ट सेटिस्फाई कर रहे हैं, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है? आइडियल इंडेक्स नंबर बोला जाता है। इसीलिए इसको क्या बोला जाता है? आइडियल इंडेक्स नंबर। जब हम लोग बेस शिफ्ट करते हैं तब टू मेजर द फ्लक्चुएशन ऑफ प्राइजेस ये टेस्ट काम आता है। इट इज कंसर्न विद द मेजरमेंट ऑफ प्राइस चेंजेस ओवर अ पीरियड ऑफ इयर्स व्हेन इट इज डिजायरेबल टू शिफ्ट द बेस। इसका बोलने का मतलब क्या? देखो, वन ये जीरो ईयर हो गया, ये वन ईयर और टू हो गया। अगर यहाँ से यहाँ में इंडेक्स नंबर 200 है और यहाँ से यहाँ में इंडेक्स नंबर 150 है, तो यहां से यहां का इंडेक्स नंबर कितना होगा? 300। क्या बोल रहा है? इफ द 1970 इंडेक्स विद बेस 1965 इज 200 एंड देयरफॉर इनेबल्स अस टू एंड 1965 इंडेक्स विद बेस 1960 इज 150। तीन पीरियड आ रहा है यहां पर, एक बेस पीरियड और दो एक्स्ट्रा पीरियड आ रहा है। तो बोलता है इसका इसका इंडेक्स नंबर 200 है, इसका और इसका इंडेक्स नंबर 150 है, तो पहले वाला का और लास्ट वाला का इंडेक्स नंबर क्या होगा? 300। तो ऐसा होने से क्या होगा? हर बार हमको बीच वाले इंडेक्स नंबर को रेफर करना नहीं पड़ेगा। हम डायरेक्टली क्या करेंगे? वैल्यूज को उस इंडेक्स नंबर में कन्वर्ट कर देंगे। तो दिस टेस्ट इज कंसर्न विद द मेजरमेंट ऑफ प्राइस चेंजेस ओवर अ पीरियड ऑफ इयर्स व्हेन इट इज डिजायरेबल टू शिफ्ट द बेस। एंड इसी टेस्ट ऑफ शिफ्टेबिलिटी को बोला जाता है सर्कुलर टेस्ट। और इसको दो ही फॉर्मूला सेटिस्फाई कर रहा है, सिंपल ज्योमेट्रिक मीन ऑफ प्राइस रिलेटिव एंड वेटेड एग्रीगेटिव विथ फिक्स्ड वेट। दो ही ऐसा फॉर्मूला है जो इस टेस्ट को सेटिस्फाई करता है, सिंपल ज्योमेट्रिक मीन ऑफ प्राइस रिलेटिव एंड वेटेड एग्रीगेटिव विथ फिक्स्ड वेट मीट करता है इस टेस्ट को। एंड ये जो इतना सारा टेस्ट का हम लोग बात कर रहे हैं, ये हमेशा कैलकुलेट होगा बाई ओमिटिंग द फैक्टर 100। टेस्ट ऑफ एडिक्वेसी में
इनटू 100 वाला चीज को ओमिट किया जाता है। टेस्ट ऑफ एडिक्वेसी में इनटू 100 वाले चीज को क्या किया जाता है, ओमिट किया जाता है। टेस्ट ऑफ एडिक्वेसी में द फैक्टर इनटू 100 इज ओमिटेड, ठीक है। तो टाइम रिवर्सल कौन सेटिस्फाई कर रहा है, एलएनपी नहीं कर रहा है, फिशर कर रहा है। सर्कुलर फैक्टर रिवर्सल सिर्फ और सिर्फ फिशर ही करता है, इसीलिए उसको क्या बोला जाता है, आइडियल इंडेक्स नंबर। और सर्कुलर कौन करता है, सिंपल जीएम ऑफ प्राइस रिलेटिव एंड वेटेड एग्रीगेटिव विथ फिक्स्ड वेट्स, ठीक है। इस टाइप का सम्स आप कर लेंगे, मैंने एग्जांपल में कराया है, कर लीजिएगा। क्वेश्चन खाली कॉपी कर लीजिए, होमवर्क में कर लीजिएगा। रेफर एग्जांपल सॉल्व इन क्लास फटाफट। ये आपका पी जीरो है, ये क्यू जीरो है, ये पी वन है, ये क्यू वन है। दिया हुआ है 4572, 3423, 6691, 2425। ठीक है ना।